दोस्तों मैं सांचौर से जा रहा था, इसमें कुछ दिखाता हूँ। रात 2:30 बजे के बाद नौ और 10 के बीच में सिद्धेश्वर से आगे निकल के इस वीडियो में आपको दिखाएंगे तो कोई बच्चे आपको देखने को मिलेंगे, बहुत सामने आएंगे। यहाँ से देख लेना, कहीं ना कहीं आपको दिखेगा इस वीडियो में, पूरा देखना। इस गेट के अंदर आजू बाजू में दिखेगा, कहीं दिखो अभी दिखाएगा। वो देखो वो देखो, वो जा रहा है वो जा रहा है, देख लो देख लो।